आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में इंस्टाग्राम कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रही है या फिर इंस्टाग्राम की कॉल आने पर रिंगटोन नहीं बज रहा है, रिंगटोन का साउंड नहीं आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो यहाँ पे इसके लिए आप अपने फ़ोन में सबसे पहले इंस्टाग्राम ऐप ओपन करिए और ऐप ओपन करने के बाद अब नीचे राइट साइड कॉर्नर में ये जो आपका प्रोफाइल फ़ोटो आएगा या फिर गोल सा आइकन आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे अब अपनी प्रोफाइल ओपन करने के बाद ऊपर राइट में कॉर्नर में ये 3 लाइन आ रही हैं, तो आप इन 3 लाइन पे क्लिक करिए। 3 लाइन पे क्लिक करने के बाद आएगा ये सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, तो सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करिए। अब यहाँ पे आएगा नोटिफिकेशंस, तो नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए। उसके बाद आएगा नीचे यहाँ पे मैसेजेस एंड कॉल्स, तो मैसेजेस एंड कॉल्स पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर आएगा ये मैसेज रिक्वेस्ट, अगर आपका ये ऑफ है तो नीचे ये जो ऑन करने के लिए आएगा ऑन पे क्लिक करिए और यहाँ पे अब ये इसी तरीके से सारे नोटिफिकेशन ऑन करिए। तो यहाँ पे सारे नोटिफिकेशन ऑन करेंगे और नीचे आकर आएगा एक ये नोटिफिकेशन इस तरीके से वीडियो चैट्स के नाम से, तो अगर आपका ये ऑफ है तो यहाँ पे इसे फ्रॉम एवरीवन पे क्लिक करिए। तो इसी तरीके से ये सारे नोटिफिकेशन ऑन करिए या फिर आएगा फ्रॉम एवरीवन, तो फ्रॉम एवरीवन सेलेक्ट करिए। तो यहाँ पे अब ये सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद सबसे नीचे आ जाएंगे और नीचे आकर आएगा ये एडिशनल ऑप्शन इन सिस्टम सेटिंग्स, तो इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद ऐसा पेज आएगा, तो यहाँ पे आएगा अब ये शो नोटिफिकेशन या फिर अलाउ नोटिफिकेशन, तो अगर आपका ये ऑफ है तो इसे ऑन करिए और ये जो नीचे सारे नोटिफिकेशन आएंगे ये भी चालू करिए। नीचे आएगा अलाउ प्लेइंग साउंड, इसे ऑन करिए। अलाउ वाइब्रेशन आएगा तो इसे ऑन करिए। तो ये सारे नोटिफिकेशन यहाँ पे ऑन करने के बाद अब बैक आ जाइए। उसके बाद अपने फ़ोन की सेटिंग में जाएंगे और नीचे आकर आएगा ये साउंड एंड वाइब्रेशन, तो साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करिए। उसके बाद और नीचे आइए, अगर आपके फ़ोन में साइलेंट मोड ऑन है तो इसे बंद करिए और नीचे आएगा ये DND डू नॉट डिस्टर्ब मोड, इस पर क्लिक करिए। अगर आपके फ़ोन में DND ऑन है तो DND बंद करिए। यहाँ पे अब उसके बाद आप बाहर आ सकते हैं। तो ये सारी सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद अब चेक करिए इंस्टाग्राम की कॉल आने पर अब आपके फ़ोन में साउंड आ रहा है या फिर रिंगटोन बज रहा है। इंस्टाग्राम की कॉल आने पर आपके फ़ोन में रिंगटोन बज रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।